शांति, शुभ भावना और शुभकामना की सूक्ष्म सेवा। आज विश्व कल्याणकारी बाप दादा अपने विश्व कल्याणकारी साथियों को देख रहे हैं। सभी बच्चे बाप के विश्व कल्याण के कार्य में निमित्त बने हुए साथी हैं। सभी के मन में सदा यही एक संकल्प है कि विश्व की परेशान आत्माओं का कल्याण हो जाए। चलते फिरते कोई भी कार्य करते मन में यही शुभ भावना है। भक्ति मार्ग में भी भावना होती है, लेकिन भगत आत्माओं के विशेष अल्पकाल की कल्याण प्रति भावना होती है। आप ज्ञानी तो आत्मा बच्चों के ज्ञान युक्त कल्याण की भावना आत्माओं के प्रति सदा काल और सर्व कल्याणी भावना है। आपकी भावना वर्तमान में भविष्य के लिए है कि हर आत्मा अनेक जन्म सुखी हो जाए, प्राप्तियों से संपन्न हो जाए, क्योंकि अविनाशी बाप द्वारा आप आत्माओं को भी अविनाशी वर्षा मिला है। आपकी शुभ भावना का फल विश्व की आत्माओं को परिवर्तन कर रहा है और आगे चलकर प्रकृति सहित परिवर्तन हो जाएगा। आप आत्माओं की श्रेष्ठ भावना इतना श्रेष्ठ फल प्राप्त कराने वाली है, इसलिए विश्व कल्याणकारी आत्माएं गाई जाती है। इतना अपने शुभ भावना का महत्व जानते हो। अपनी शुभ भावना को साधारण रीत से कार्य में लगाते चल रहे हो, वहाँ महत्व जान कर चलते हो। दुनिया वाले भी शुभ भावना शब्द कहते हैं, लेकिन आपकी शुभ भावना सिर्फ शुभ नहीं लेकिन शक्तिशाली भी है, क्योंकि आप संगम युगी श्रेष्ठ आत्माएं हो। संगम युग को ड्रामा अनुसार प्रत्यक्ष फल प्राप्त होने का वरदान है, इसलिए आपकी शुभ भावना का प्रत्यक्ष फल आत्माओं को प्राप्त होता है। जो भी आत्माएं आपके संबंध संपर्क में आती है, वह उसी समय ही शांति व स्नेह के फल की अनुभूति करती है। शुभ भावना अर्थात शुभ कामना के बिना हो नहीं सकती। हर आत्मा के प्रति सदैव रहम की कामना रहती है कि यह आत्मा भी वर्षे के अधिकारी बन जाए। हर आत्मा के प्रति तरस पड़ता है, यह हमारी ही ईश्वरी परिवार की है, तो इससे वंचित क्यों रहे। शुभ कामना रहती है ना। शुभ कामना और शुभ भावना यह सेवा का फाउंडेशन है। कोई भी आत्माओं की सेवा करते हैं, अगर आपके अंदर शुभ भावना शुभ कामना नहीं है तो आत्माओं को प्रत्यक्ष फल की प्राप्ति नहीं हो सकती। एक सेवा होती है नीति प्रमाण, रेती प्रमाण, जो सुना है वह सुनाना है। दूसरी सेवा है अपनी शुभ भावना शुभ कामना द्वारा आपकी शुभ भावना बाप में भी भावना बिठाती है और बाप द्वारा फल की प्राप्ति भी कराने के निमित्त बन जाती है। शुभ भावना कहाँ दूर बैठे हुए किसी आत्मा को फल की प्राप्ति कराने के निमित्त बन सकते हैं।
जैसे साइंस के साधन दूर बैठे आत्माओं से समीप का संबंध कराने की निमित्त बन जाते हैं। आपके आवाज पहुंच जाते हैं, आपका संदेश पहुंच जाता है, दृश्य पहुंच जाता है। तो जब साइंस की शक्ति अल्प काल के लिए समीपता का फल दे सकती है, तो आपके साइलेंस की शक्तिशाली शुभ भावना दूर बैठे भी आत्माओं को फल नहीं दे सकेंगी, लेकिन इसका आधार है अपने अंदर इतनी शांति की शक्ति जमा हो। शक्तियों से संकल्प की गति तीव्र है। जितनी भी साइंस ने तीव्र गति की साधना बनाई है, उन सब से तीव्र गति संकल्प की गति है आत्मा की प्रति व बेहद विश्व के आत्माओं के प्रति शुभ भावना रखते हैं, अर्थात शक्तिशाली शुभ और शुद्ध संकल्प करते हो तो इस आत्मा का कल्याण हो जाए। आपका संकल्प व भावना उत्पन्न होना और उस आत्मा को अनुभूति होगी कि मुझ आत्मा को कोई विशेष सहयोग से शांति व शक्ति मिल रही है। जैसे अभी भी कई बच्चे अनुभव करते हैं, कई कार्यों में मेरी हिम्मत व योग्यता नहीं थी, लेकिन बाप दादा की एक्स्ट्रा मदद से यह कार्य सहज ही सफल हो गया व यह विघ्न समाप्त हो गया। ऐसे आप मास्टर विश्व कल्याणकारी आत्माओं के सूक्ष्म सेवा पर प्रत्यक्ष रूप में अनुभव करेंगे। समय कम और साधन भी कम, संपत्ति भी कम लगेंगी। इसके लिए मन और बुद्धि सदा फ्री चाहिए। छोटी छोटी बातों में मन और बुद्धि को बिजी बहुत रखते हो, इसलिए सेवा के सूक्ष्म गति की लाइन क्लियर नहीं रहती है। साधारण बातों में भी अपने मन और बुद्धि की लाइन को इंगेज बहुत रखते हो, इसलिए यह सूक्ष्म सेवा तीव्र गति से नहीं चल रही है। इसके लिए विशेष अटेंशन, एकांत और एकाग्रता। एकांत प्रिय आत्माएं कितना भी बिजी होती, फिर भी बीच बीच में एक घड़ी दो घड़ी निकाल एकांत का अनुभव कर सकती है। एकांत प्रिय आत्मा ऐसे शक्तिशाली बन जाती है जो अपने सूक्ष्म शक्तियां मन बुद्धि को जिस समय चाहे जहाँ चाहे एकाग्र कर सकती है, चाहे बाहर की परिस्थितियां चलती हो, लेकिन एकांत प्रिय आत्मा एक के अंत में सेकंड में एकाग्र हो जाएंगी। जैसे सागर के ऊपर लहरों की कितनी आवाज होती है, कितनी हलचल होती है, लेकिन सागर के अंत में हलचल नहीं होती। तो जब एक के अंत में ज्ञान सागर के अंत में चले जाएंगी तो हलचल समाप्त हो जाएंगी, एकाग्र बन जाएंगी। सुना सूक्ष्म सेवा क्या है?
शुभ भावना, शुभ कामना शब्द भी बोलते रहते हैं, लेकिन इसके महत्व को जान प्रत्यक्ष रूप में आने से अनेक आत्माओं को प्रत्यक्ष फल की अनुभूति कराने के निमित्त बनो। समझा? टीचर्स का तो काम ही है सेवा। टीचर्स का महत्व ही सेवा है। अगर सेवा का प्रत्यक्ष प्रमाण नहीं दिखाई देता है तो उनको योग्य टीचर की लिस्ट में गिनती नहीं किया जाएगा। टीचर की महानता सेवा हुई ना, तो सेवा का महीन रूप सुनाया। मुख की सेवा तो करते ही रहते हैं, लेकिन मुख और मन की सेवा, शुभ भावना की सेवा साथ साथ हो, बोल और भावना डबल काम करेंगी। इस सूक्ष्म सेवा का अभ्यास बहुत काल अर्थात अभी से चाहिए, क्योंकि आगे चलकर सेवा की रूपरेखा बदलनी ही है। उस समय सूक्ष्म सेवा में अपने को बिजी नहीं कर सकेंगे। बाहर के परिस्थितियां बुद्धि को आकर्षित कर लेंगी। रिजल्ट क्या होंगी? याद और सेवा का बैलेंस नहीं रख सकेंगे। इसलिए अभी से अपने मन बुद्धि की सेवा की लाइन को चेक करो। टीचर्स को चेक करना आता है ना? टीचर्स औरों को सिखाती है तो जरूर स्वयं जानती है, तब तो सिखाती है। सभी योग्य टीचर्स हो ना। योग्य टीचर की विशेषता ये है जो निरंतर चाहे मनसा चाहे वाचा चाहे कर्मणा सेवा में सदा बिजी रहे, तो और बातों से स्वतः ही खाली हो जाएंगी। अच्छा, कुमारियाँ भी आई है। कुमारियाँ अर्थात ओवनहार टीचर्स, तब तो कहेंगे ब्रह्मा कुमारियाँ है। अगर होनहार सेवाधारी नहीं तो पाई पैसे वाली कुमारी है। कुमारियाँ क्या करती है? नौकरी का बोझ उठाने के लिए तैयार हो जाती है, लेकिन भगवान के घर में अर्थात सेवा स्थानों में रहने की हिम्मत नहीं रखती है। ऐसे कमजोर कुमारियां तो नहीं होना, चाहे पढ़ भी रही है तो भी लक्ष्य तो पहले से रखा जाता है कि नौकरी करनी है या विश्व सेवा करनी है। नौकरी करना अर्थात अपने को पालना। बाल बच्चे तो है नहीं जिसको पालना पड़े। नौकरी इसलिए करते हैं कि आराम से अपने को पालते रहे, चलते रहे, लेकिन विश्व की आत्माओं को बाप की पालना दे, यह लक्ष्य रखो। जब अनेक आत्माओं की निमित्त बन सकते हैं तो सिर्फ अपनी आत्मा को पालना, उसकी आगे क्या हुआ? अनेकों की दुआएं लेना। ये कमाई कितनी बड़ी है, उस कमाई में 5,000 5,00,000 भी हो जाए, लेकिन यह अनेक आत्माओं की दुआएं, यह कितनी बड़ी कमाई है और यह साथ जाएंगी अनेक जन्मों के लिए।
वह 5 लाख कहाँ जाएंगे, या घर में या बैंक में रह जाएंगे। लक्ष्य सदैव ऊंचा रखा जाता है, साधारण नहीं। संगम युग पर इस एक अभी के जन्म में इतना गोल्डन चांस मिलता है बेहद की सेवा में निमित्त बनने का। सतयुग में भी यह आखर नहीं मिलेंगी। नौकरी के लिए भी अखबार देखते रहते हैं कि कोई ऑफर मिले। बाप स्वयं सेवा के ऑफर कर रहे हैं, तो योग्य राइट हैंड बनो। साधारण ब्रह्मा कुमारी भी नहीं बनना, योग्य सेवादारी नहीं बनने, तो सेवा करने के बजाय सेवा लेते रहते हैं। योग्य सेवादारी बनना कोई मुश्किल बात नहीं। जब योग्य सेवादारी नहीं बनते तो डरते हो, कैसे होगा, चल सकेंगे व नहीं। योग्यता नहीं होती है तो डर लगता है। जो योग्य होता है वह बेपरवाह बादशाह होता है, चाहे स्थूल योग्यता चाहे ज्ञान की योग्यता। योग्यता मनुष्य को वैल्यूएबल बनाती है। योग्यता नहीं तो वैल्यू नहीं रहती। सेवा की योग्यता सबसे बड़ी है। ऐसी योग्य आत्मा को कोई बात रोक नहीं सकती। योग्य बनना माना मेरा तो एक बाबा बस, और कोई बात नहीं। सुना कुमारियों ने, अच्छा कुमार भी बहुत आए हैं। कुमार दौड़ बहुत लगाते हैं, सेवा में भी अच्छे उमंग से दौड़ लगाते रहते हैं। लेकिन कुमारों की विशेषता और महानता यही है कि आदि से अब तक निर्विघ्न कुमार हो। अगर कुमार निर्विघ्न है तो ऐसे कुमार बहुत महान गाए जाते हैं, क्योंकि दुनिया वाले भी कुमारियों की बजाय कुमारों के लिए समझते हैं कुमार योग्य बन जाए यह मुश्किल है। लेकिन कुमार ही विश्व को चैलेंज करे कि आप तो असंभव कहते हो, लेकिन हम निर्विघ्न कुमार हैं। ऐसे विश्व को सिंपल दिखाने वाले कुमार, महान कुमार, बाप दादा ऐसे कुमारों को सदा ही दिल से मुबारक देते हैं। अभी अभी कोई विघ्न आया तो नीचे ऊपर हो गए, ऐसे नहीं। कुमार अर्थात न तो समस्या बनना है और न समस्या में हार खानी है। कुमार कुमारियों से भी नंबर आगे जा सकते हैं, लेकिन निर्विघ्न कुमार हो, क्योंकि कुमारों को बहुत करके यही विघ्न आता है। कोई साथी नहीं है, कोई साथी चाहिए, कंपेनियन चाहिए, तो किसी न किसी रीत से अपनी कंपनी बना लेते हैं। कोई कोई कुमार तो कंपेनियन और कोई कंपनी में आते हैं, बातचीत करना, बैठना, फिर कंपेनियन बनाने का संकल्प आता है। लेकिन ऐसे भी कुमार हैं जो बाप के सिवाय न कंपनी बनाने वाली है न कंपेनियन बनाने वाली है,
सदा बाप के कंपनी में रहने वाले कुमार सदा सुखी रहते हैं। तो आप कौन से कुमार हो? थोड़ी कंपनी चाहिए, सारा परिवार कंपनी है फिर तो ठीक, लेकिन 2-3 या एक कोई कंपनी चाहिए, वह रंग है। तो आप सभी कौन हो? निर्विघ्न हो। नए कुमार भी कमाल करके दिखाएंगे। आखिर तो विश्व को अपनी आगे बाप के आगे झुकाना तो है ना। तो यह कुमारों की कमाल विश्व को झुकाएंगी। विश्व आपके गुणगान करेंगी कि कमाल है कुमारों की। कुमारी मेजॉरिटी फिर भी सेवा के कंपनी में रहती है, लेकिन कुमारों को थोड़ा भी कंपनी का संकल्प आता है तो पांडव भवन बनाकर सफल रहे। ऐसा कोई करके दिखाओ। आज पांडव भवन बनाओ और कल पांडवों एक ईस्ट में चला जाए, एक वेस्ट में चला जाए। ऐसा पांडव भवन नहीं बनाना। बाप दादा को कुमारों ऊपर विशेष नाज है कि अकेले रहते भी पुरुषार्थ में चल रहे हैं। कुमार आपस में 2-3 साथी बनकर क्यों नहीं चलते? साथी सिर्फ फीमेल ही नहीं चाहती, 2 कुमार भी रह सकते हैं, लेकिन 1-2 के निर्विघ्न साथी होकर रहे। अभी वो जलवा नहीं दिखाया है। समय पर 1-2 के सहयोगी बने तो क्या नहीं हो सकता है। और बातें आ जाती है, इसलिए बाप दादा पांडव भवन बनाने के लिए मना कर देता है, लेकिन सैंपल कोई करके दिखाए। ऐसा नहीं पांडव भवन बनाकर फिर जो निमित्त दादी दीदियां हैं उनका टाइम लेते रहो। निर्विघ्न हो, एक दूसरे से योग्य कुमार हो, फिर देखो कितना अच्छा नाम होता है। सुना कुमारों ने? योग्य कुमार बनो, निर्विघ्न कुमार बनो। सेवा के क्षेत्र पर खुद समस्या नहीं बनो, लेकिन समस्या को मिटाने वाले बनो। फिर देखो कुमारों की बहुत वैल्यू होगी, क्योंकि कुमारों के बिना भी सेवा नहीं हो सकती। तो कुमार क्या करेंगे? सब बोलो। निर्विघ्न कुमार बनकर दिखाएंगे। कुमारों ने बाप दादा की सामने खड़े होकर वायदा किया। अभी सभी का फोटो निकल गया है। ऐसे नहीं समझना कि हम उठे तो किसी ने देखा नहीं, फोटो निकल गया। अच्छा है, हिम्मते बच्चे मदद दे बाप, और सारा परिवार आपके साथ है। अच्छा, चारों ओर के सर्व बच्चों को सदा बाप दादा अपने स्नेह के सहयोग की छत्र छाया से दिल से सेवा की मुबारक दे रही है। देश विदेश के सेवा के समाचार मिलते रहते हैं। हर एक बच्चा अपने दिल का सच्चा समाचार भी देते रहते हैं। खास विदेश के पत्र ज्यादा आते हैं।
तो सेवा के समाचार देने वाले बच्चों को मुबारक भी, और साथ में सदा स्व सेवा और विश्व सेवा में सफलता भव का वरदान दे रही है। स्व पुरुषार्थ के समाचार देने वालों को बाप दादा यही वरदान दे रहे हैं कि जैसे सच्ची दिल से बाप को राजी करते रहते हो, वैसे सदा स्वयं को भी स्वयं के संस्कारों से, संगठन से राजयुक्त अर्थात राजी रहो। एक दो के संस्कारों के राज को भी जानना, परिस्थितियों को जानना, यही राजयुक्त स्थिति है। बाकी सच्ची दिल से अपना पोता मेल देना और स्नेह के रूह-रेहान के पत्र लिखना, अर्थात पिछला समाप्त करना और स्नेह की रूह-रेहान सदा समीपता का अनुभव कराती रहेंगी। ये है पत्रों का रिस्पान। भारतवासी भी लंबे लंबे पत्र भेजना नहीं शुरू करना। बाप दादा ने कह दिया है, 2 शब्दों का पत्र लिखो, ओके, बिल्कुल ठीक है। सर्विस समाचार है तो लिखो, बाकी ओके। इसमें सब कुछ आ जाता है। यह पत्र पढ़ना भी सहज है तो लिखना भी सहज है। लेकिन अगर ओके नहीं हो तो फिर ओके नहीं लिखना। जब ओके हो जाओ तब लिखना। पोस्ट पढ़ने में भी तो टाइम लगता है ना। कोई भी कार्य करो सदा शॉर्ट भी हो और स्वीट भी हो। कोई भी पढ़े तो उसको खुशी तो हो। इसलिए राम कथाएं लिखकर नहीं भेजना, समझा। समाचार देना भी है लेकिन समाचार देना सीखना भी है। अच्छा, सर्व शुभ भावना और शुभकामना के सूक्ष्म सेवा के महत्व को जानने वाले महान आत्माओं को बाप दादा का याद, प्यार और नमस्ते। वरदान है, अपने परिवर्तन द्वारा निरंतर विजय की अनुभूति करने वाले सच्चे सेवादारी भव। जैसे निरंतर योगी बने हो, ऐसे निरंतर विजयी बनो तो सच्चे सेवादारी बन जाएंगे। क्योंकि विजयी आत्मा जब हर संकल्प, हर कदम में विजय का अनुभव करती है, नैन रूहानियत का अनुभव कराते हैं, चलन बाप के चरित्रों का साक्षात्कार कराती है, मस्तक से मस्तक मणि का साक्षात्कार होता है, ऐसे अपने अव्यक्त मूर्त से सेवा करने वाले विशेष आत्मा को ही सच्चा सेवादारी कहा जाता है। स्लोगन है, विशेषताएं व गुण दाता की देन है, दाता को देखो व्यक्ति को नहीं। ओम शांति।